ये हमें जो कुत्ता है। भाइयों, इन बेजुबान प्राणियों को मत मारा करो। अगर आप खाना नहीं खिला सकते हो तो प्लीज़ इनके दिया भी मत करो। ये बेचारे, आजा कुत्ता, आजा। ये बस प्यार के भूखे होते हैं। आप क्या देते हो उनको बताओ? कुछ भी तो नहीं, बस कभी कभी खाना खिला दिया करो भाइयों। आजा। ये देखो, ये बस प्यार के भूखे होते हैं। बस थोड़ा सा मीठा बोले और अपने सामने। इंसान में और जानवरों में बहुत फ़र्क है। इंसान कभी भी बदल जाता है जबकि जानवर कभी नहीं बदलता है।